નમસ્કાર, આપ જોઈ રહ્યા છો ન્યૂઝ 18 ગુજરાતી ને આપની સાથે હું છું પ્રીતિ. નજર કરીએ સમાચાર સુપરફાસ્ટ પર. સુરતમાં 20 તારીખે કામરેજ જિલ્લા મંડળની ચૂંટણી યોજાશે. ભાજપ દ્વારા પ્રથમવાર ઉમેદવારોને મેન્ડેટ આપવામાં આવ્યા. ભાજપ પ્રેરિત પેનલ કામરેજ, ખોલેશ્વર, ભૈરવ સહિતના ગામમાં પ્રચાર શરૂ. વિજયપુરથી 10.49 લાખનો 3,849 કિલો કલર કરેલ મરચુ પકડવાની મામલે મોટો ખુલાસો. મરચાને કલર કરવા સિંદૂર વપરાતો હોવાનું આરોપી મુકેશ મહેશ્વરીએ કબૂલ્યું. વડોદરાની લેબમાં મોકલેલા સેમ્પલ રિપોર્ટ 14 દિવસમાં આવશે. ફેક્ટરીમાં મુકેશ મહેશ્વરી મરચામાં સિંદૂર કલર ભેળવતો હતો. ફૂડ વિભાગના લાયસન્સ વગર જ મરચાની ફેક્ટરી ચાલતી હતી. આરોપી મુકેશ મહેશ્વરી વિરુદ્ધ પોલીસે ગુનો નોંધ્યો. નકલી પનીર મામલે ફૂડ વિભાગ એક્શનમાં. મહેસાણા, વિસનગર અને કડીમાં 6 સ્થળેથી પનીરના નમૂના લેવાયા. 14 દિવસમાં નમૂનાનો રિપોર્ટ આવ્યા બાદ આગળની કાર્યવાહી કરાશે. રાજ્યના 4 PIની ETSમાં બદલી. જાહેર હિતમાં 4 PIની ETSમાં કરવામાં આવી બદલી. ફિલ્મ ધ કિરલ સ્ટોરી ગુજરાતમાં કરમુક્ત કરવા માંગ. રાષ્ટ્રીય ચિંતન મંચના પ્રમુખનો સીએમને પત્ર. અગાઉ પણ અનેક સંસ્થા કરી ચૂકી છે ફિલ્મને ટેક્સ ફ્રી કરવાની માંગ. જીટીયુ હસ્તકની 129 કોલેજમાં 459 પરીક્ષાર્થીઓ ગેરરીતિ કરતા ઝડપાયા. સમગ્ર મામલે તપાસ કર્યા બાદ પરીક્ષાર્થીઓને બોલાવવામાં આવશે. જીટીયુની જોગવાઈ મુજબ નક્કી કરેલા નિયમો મુજબ સજા કરવામાં આવશે. પૂરતું પાણી ન મળતા સુરેન્દ્રનગરમાં મહિલાઓ બની રણચંડી. લીંબડી હાઈવે પર આવેલા નાના અંકેવાડિયા ગામ પાસે મહિલાઓએ કર્યું વિરોધ પ્રદર્શન. ખાલી બીડા સાથે રસ્તા પર ચક્કાજામ કરી પ્રશાસન સામે રોષ ઠાલવ્યો. મોરબી શહેરમાં સંવેદનશીલ વિસ્તારોમાં પોલીસ દ્વારા કોમ્બિંગ હાથ ધરાયું. કોઈ હિસ્ટ્રી શીટર રસ્તા પર આવતા જતા દેખાય તો તેને રોકીને ચેક કરા. સંવેદનશીલ વિસ્તારોમાં પોલીસ ફરતા ગુનેગારોમાં ફફડાટનો માહોલ. વડોદરાના સંવેદનશીલ વિસ્તાર પાણીગેટમાં મોડી રાત્રે જૂથ અથડામણ. નજીવી બાબતે વબાલ થતા બંને પક્ષે સામસામે પથ્થરમારો કર્યો. કેટલાક અસામાજિક તત્વોએ વાહનોમાં તોડફોડ કરી. પોલીસે પહોંચીને ટોળાને વિખેર્યું. બનાસકાંઠાના ધોતા લક્ષ્મીપુરા ગામમાં 9 પશુઓના મોત નિપજ્યા. ઘાસચારો ખાધા બાદ 9 પશુઓના મોત. ખેડૂતો નુકસાનની ભરપાઈ કરવા સરકાર અને બનાસ ડેરી પાસે સહાયની માંગ કરી. અમદાવાદમાં સરદાર પટેલ રિંગ રોડ પર નવનિર્મિત મોહમ્મદપુરા ઓવરબ્રિજના લોકાર્પણ પહેલા આ બ્રિજનો ફાઇનલ લોડિંગ ટેસ્ટ કરાશે. બ્રિજની ગુણવત્તા અને મજબૂતાઈ ચકાસવા કરવામાં આવશે કામગીરી. આગામી 26 મેના રોજ પીએમ તરીકે નરેન્દ્ર મોદીને 9 વર્ષ પૂર્ણ થશે. 9 વર્ષ પૂર્ણ થતા પીએમ મોદીએ તમામ મંત્રાલયો પાસેથી રિપોર્ટ માંગ્યો. દરેક મંત્રાલય તરફથી 5 મોટી ઉપલબ્ધિઓ માંગવામાં આવી. મુખ્યમંત્રી ભૂપેન્દ્ર પટેલની અધ્યક્ષતામાં આજે કેબિનેટની બેઠક. પીએમ મોદીના ગુજરાત પ્રવાસની તૈયારીઓની સમીક્ષા ઉપરાંત રાજ્યમાં શિક્ષણ વિભાગના જ્ઞાન સેતુ પ્રોજેક્ટ અને પ્રાથમિક શિક્ષક બદલીના નિયમો અંગે ચર્ચા. ગાંધીનગરમાં કૃષિમંત્રીની અધ્યક્ષતામાં મળી બેઠક. બેઠકમાં યુરિયા ખાતરના ઔદ્યોગિક વપરાશને અટકાવવાનો પ્લાન કરાયો. જો કોઈ અધિકારીઓ આવા કાંડમાં સંડોવાયેલા હશે તો કડક કાર્યવાહી થશે. સુરતના બારડોલીમાં બીજેપી મધ્યસ્થ કાર્યાલય ખાતે નવનિયુક્ત જિલ્લા પ્રમુખે જવાબદારી સંભાળી. માજી પ્રમુખ, ધારાસભ્ય સહિતના કાર્યકરોએ ભરત રાઠોડને શુભેચ્છા પાઠવી લોકસભામાં બેઠક જીતવા ખાતરી આપી. રાજકોટમાં ટ્રાફિક પોલીસ દ્વારા સ્પેશિયલ ડ્રાઈવ. 4 કે તેનાથી વધુ ઈ મેમોવાળા વાહનોને કરાશે ડિટેઈન. રાજકોટ ટ્રાફિક પોલીસે 1400 વાહન ચાલકોનું લિસ્ટ કરી તૈયાર. આ વાહન ચાલકોને ફટકારાશે દંડ. મોરબીના વાંકાનેરમાં શિષ્યવૃત્તિનું મોટું કૌભાંડ સામે આવ્યું. 80 લાખ રૂપિયાની શિષ્યવૃત્તિ ડમી ખાતામાં જમા કરાઈ. ઘટનામાં શિક્ષક દંપતી વિરુદ્ધ તપાસ શરૂ. જિલ્લા શિક્ષણ અધિકારી ફોજદારી કાર્યવાહી કરશે. જીપીએસસીની વધુ એક ભરતીમાં વિવાદ. મનપા ચીફ ઓફિસરની ભરતી મુદ્દે હાઈકોર્ટમાં અરજી. વર્ગ 1 અને 2ની ભરતી મુદ્દે આન્સર કીની વિસંગતતાને લઈને અરજી કરાઈ. અરજદારના પરિણામ સીલ કવરમાં રાખવા આદેશ. વડાપ્રધાન નરેન્દ્ર મોદીની ઉપસ્થિતિમાં 12 મે ગાંધીનગરમાં ઉજવાશે અમૃત આવાસ ઉત્સવ. પ્રધાનમંત્રી આવાસ યોજના અંતર્ગત 1,946 કરોડના 42,000થી વધુ આવાસોનું કરાશે લોકાર્પણ અને ખાતમુહૂર્ત. સુરત જિલ્લા ભાજપ પ્રમુખની નિમણૂક. નવા જિલ્લા ભાજપ પ્રમુખ તરીકે ભરત રાઠોડની નિમણૂક. ભરત રાઠોડ સુરત જિલ્લા ભાજપના હતા પ્રભારી. સંદીપ દેસાઈએ પ્રમુખ પદેથી રાજીનામું આપતા ભાજપે નવા પ્રમુખની કરી નિમણૂક.
राज्य में कैंसर दर्दियों की सुविधा में वधारो करायो। सीएम और आरोग्य मंत्री की अध्यक्षता में थयेली बैठक में लेवायो निर्णय। रेडियो एक्टिव सारवार में वधु सुविधा मळशे। जीसीआरआई साइक्लोट्रोन प्रोजेक्ट शुरू कराशे। कांग्रेस प्रतिनिधिमंडले अमदावाद पुलिस कमिश्नर साथ करी मुलाकात। कर्नाटक चितनपुर भाजपा उम्मीदवार मणिकांत राठौड़ सामे फरियाद नोंधा रजूआत। मणिकांत राठौड़े प्रचार में कांग्रेस अध्यक्ष ने मारी नाखवानी उच्चारी धमकी। कांग्रेस नेता अमित चावड़ा की गांधीनगर में कर्नाटक भाजपा उम्मीदवार विरुद्ध फरियाद नोंधा रजूआत। कांग्रेस राष्ट्रीय अध्यक्ष ने परिवार ने जान की मारी नाखवानी धमकी अंगे फरियाद नोंधा। कर्नाटक में भाजपा उम्मीदवार मणिकांत राठौड़ विरुद्ध वडोदरा में फरियाद। शहर कांग्रेस द्वारा कोमी वैमनस्य फैलावाना आरोप साथ नोंधाई फरियाद। इंचार्ज शहर कांग्रेस प्रमुख सहित मोटी संख्या में कांग्रेस कार्यकरो हाजर रहा। कर्नाटक भाजपा उम्मीदवार सामे फरियाद की मांग। साबरकांठा जिला कांग्रेस समिति जिला पुलिस वड़ा ने आप आवेदनपत्र। मोटी संख्या में कार्यकर्ताओं हाजर रहा। राज्य में पांच दिवस चामड़ी दझाड़ती गर्मी पड़े। गर्मी अंगे हवामान विभाग की सौथी मोटी आगाही। अमदावाद में सतत पांच दिवस गर्मी ऑरेंज एलर्ट। महत्तम तापमान 43 डिग्री ने पार करशे। अमदावाद में आज से पांच दिवस ऑरेंज एलर्ट। हॉस्पिटल और अर्बन हेल्थ पर अलग अलग व्यवस्था उभी कराई। अर्बन हेल्थ सेंटर पर अलग व्यवस्था उभी कर बीएमटीएस और बीआरटीएस स्टॉप पर ओआरएस पैकेट वितरण कराशे। राज्य में काळझाळ गर्मी प्रकोप। अमदावाद में गर्मी पारो 45 डिग्री पहुंचवा आगाही। तेरे हीट स्ट्रोक की बचवा तबीबोए आपी सलाह। काम वगर बहार न निकलवा आपी सलाह। तेमज लींबू और श्रीकंजी जेवा पाणी पीवा सलाह। काळझाळ गर्मी थी बचवा आयुर्वेदिक उपचार। जामनगर में आईटीआरए चिकित्सा विभाग वैद्य फ्रीज पाणी पीवा टाळवा माटला पाणी पीवा सलाह आपी। रसोई में तीखाश और तेल उपयोग ओछो करने सलाह। गुजरात में फरी मावठा की अंबालाल पटेल की आगाही। 22, 23 और 24 नहीं हलवा वरसाद अनुमान। गुजरात के भागों में जोवा मळशे असर। बंगाळनी खाड़ी में आज सर्जाशे वावाझोडुं। बपोर बाद कोईपण समय आकार लेशे भूचा वावाझोडुं। वावाझोडा समय 150 किलोमीटर प्रति कलाकनी झड़पे पवन फूंकाशे। 14 मे बपोर बाद वावाझोडुं बांग्लादेश म्यांमार दरियाकांठे टकराई शके छे। साइकल पर भारत भ्रमण पर निकलेलो वापीनो परमवीर पहुंचो सोमनाथ। सोमनाथ दादा ना मिलव्या आशीर्वाद। प्रकृति ना जतन ना संदेश साथ परमवीर भारत ने यात्रा निकलो। लोगों ने साइकल चलावा माटे पण करी अपील। साबरकांठा ने निर्मा भगोदरा ने सिद्धि। कर्नाटक चेन्नई में योजना 21वीं नेशनल फेडरेशन कप में लांबी कूद की स्पर्धा में अंडर 20 में जीत्यो सिल्वर। 5.88 मीटर लांबो लगाव्यो कूदको। अमदावाद महानगरपालिका शिरज विस्तार में 50,000 चौरस मीटर जगह में बनावाई रही है केवड़ा जीव प्रथम आरोग्य वन। 8 करोड़ खर्चे तैयार थे आरोग्य वन। 680 मीटर लांबो और 2 मीटर पोड़ो वॉकवे बन से। राजकोट कलेक्टर प्रभाव जोशी उपरेटा की कोटेज हॉस्पिटल की मुलाकात ली थी। नवजात बाड़कों वोर्ड में 10 बेड उभा कराया। कलेक्टरे कहू कामगी झड़पी आए थे एसएसएनसीयू चालू थे। वलसाड में 7मा सर्वज्ञाति समूह लग्न आयोजन करायु। 151 युगलों प्रभुता में पगला पड़िया। 7 वर्षीय एमएलए भरत पटेल करे समूह लग्न आयोजन। मंत्री कनुभाई देसाई कुंवरजी भाई बावलिया हाजरी आपी। गांधीनगर त्रिमंदिर दीपक भाई देसाई आज जन्मदिवस। मुख्यमंत्री भूपेन्द्र पटेले जन्मदिवस की शुभकामनाओं पाठवी मंदिर दर्शन कर आशीर्वाद लीधा। मोरबी में सराया खेडूते बनावेली शांति ने मळ्यो राष्ट्रीय एवोर्ड। खेडूते बनावेली शांति थी खेड सरल। खेडूत दिल्ली में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू की उपस्थिति में सम्मानित कराया। सूरत ओलपाटना कुर्सद गामे महिला त्रीजा माले थी नीचे पड़ी। कुर्सद उम्या कॉम्प्लेक्स में बनी आ घटना। पुलिस घटनास्थले पहुंची तपास हाथ धरी। नवसारी चीखली पुलिस स्टेशन में फरज बजावता हेड कोंस्टेबले कर्यो आपघात। पुलिस क्वार्टर्स में गले फांसू खाई आपघात कर्यो। बीमारी थी कंटाळी आपघात कर्यानु प्राथमिक तारण। कलोल में अंबिका बस स्टेण्ड पास अकस्मात। खानगी बसे एसटी निगम की बस ने टक्कर मारता अकस्मात सर्जायो। दुर्घटना में 4 लोगों की मौत 4 लोग इजाग्रस्त। आ वर्षे अमदावाद में इलेक्ट्रॉनिक्स व्यवसाय में जोवा मळी मंदी। कमोसमी वरसाद ने लीधे कंज्यूमर कंपनी का वेचाण ओछू। अमदावाद में ईसी फ्रिज शोरूम खालेखम जोवा मळ्या। अमदावाद पुलिस ग्रीन कोरिडोर बनावी बचावी दर्दी जीव। वियतनाम में ब्रेन स्ट्रोक आता एयर एम्ब्युलेंस में दर्दी ने अमदावाद लवाया हो। एयरपोर्ट से ग्रीन कोरिडोर बनावी दर्दी ने वडोदरा हॉस्पिटल में पहुंचाड़ो। दर्दी परिवार पुलिस आभार मान्यो।
सूरत पुलिस नो बढ़ती गुनाखोरी ने डांबा नवतर प्रयोग पुलिस ना सीसीटीवी ने मनपाना सीसीटीवी उपरांत हवे स्थानिक दुकानों ने एपार्टमेंट ना कैमरा में पण एक्सेस मिलवाशे जेनाथी तपास समय तेनो उपयोग में ली शकाय। अमदावादनी सिविल होस्पिटल में कुल 184 किडनी 92 आंख और 32 हृदय दान करायु। सळंग चौथा दिवसीय अंगदान थी अत्यार सुधी कुल 108 अंगदान थी 325 व्यक्तियों ने नवजीवन मळ्युं। तलाटी की परीक्षा एसटी निगम ने पड़ी एक दिवस में रूपया 10 करोड़ की आवक। वेकेशन ने लीधे एसटी की मोटाभागनी बस हाउसफुल। एक दिवस में 18 लाख मुसाफरो नोंधाया। महेसाणा डिविजन थी 1 करोड़ की आवक थी। राजकोट काठियावाड़ बालाश्रम की दीकरी ने लीधी दत्तक। 15 वर्ष की अमेरिका में स्थायी छे परिवार। तन्मय नामी दीकरी ने लीधी दत्तक। 6 वर्ष की थी तेरी दीकरी रेलवे स्टेशन पास थी मिली थी। गीर सोमनाथ तलाड़ा में सफरजनू वावेतर। गीर खेडूत ने प्रथम ट्रायल में मिली सफलता। सफरजन हरिहरन 99 जातन खेडूत ने करू वावेतर। देश की प्रथम कपास संसक मंडली स्थापना दिवस। 103 वर्ष पहला कपास मंडल की थी स्थापना। कपासना उत्पादन में गुजरात खेडूत ने हाल सफलता। राजकोट में सौनी योजना अंतर्गत पानी आप मांग। मनपाए राज्य सरकार पास मांग की। मनपा ऑगस्ट अंत सुधीन प्लानिंग। न्यारी एक डेम में सौनी योजना अंतर्गत पानी ठालवा शुरू। 25 मे बाद आज डेम में आप। राजकोट जेतपुर भादर डेम में सिंचाई पानी अपाशे। 40 गाम खेडों की रजूआत बाद कलेक्टर निर्णय कर 100 MCFT पानी छोड़ने मंजूरी आपी। 18 मे सिंचाई में अपाशे पानी। सरकार की जल संचय योजना लाभ लई पाटणना जसुमाव गामना खेडूत समृद्ध थया। 2005 पहला पीवाना पानी माटे पण मारवा पड़ता हता वलखा। आज वर्ष में 3 पाक लई रह्या छे खेडूत। सुरेन्द्रनगर में पानी बगाड अटकाववा मनपा की पहल। पानी वपराश की गणतरी माटे घरे घरे मीटर लगावानी कामगीरी शुरू करी। जेव रीते गैस और वीजळी बिल अपायशे तेव रीते पानी बिल कराशे जनरेट। छोटाउदेपुर अशाला गाम में पीवाना पानी की समस्या की ग्रामजनों परेशान। नल से जल योजना ने नल लगावाया परंतु तेमा पानी ज नथी आव्यु। हेडपंप में दुर्गंध मारतु पानी आवता पीवा लायक नहीं। आणंद जिला सुचित्रा और पेटलाद तालुका में सब माइनोर केनालो शोभाना गांठिया सामन। छेला 40 वर्ष की केनालों में पानी न आव्यु होवानो दावो। केनाल में पानी छोड़वामां आव्यु। भावनगर की एमकेबी यूनिवर्सिटी में बीकॉम सेमेस्टर 6 पेपर लीक मामलो। पेपर लीक करना विद्यार्थियों से फरार। विद्यार्थी करी थी आगोतरा जामीन की अरजी। कोर्टे बी वार अरजी करी नामंजूर। बनासकांठा मुणेठा गाम में 10 वर्षीय बाळक तळाव में डूबता मौत। बाळक नहावा माटे तळाव में पड़ो हतो। बीसा फायर फाइटरे बाळकना मृतदेह बहार काढ्यो। राजकोट में रस्ता पर दबाण हटावा की कामगीरी। चेम्बर ऑफ कॉमर्स रजूआत बाद दैनिक दबाण हटावा मनपा की टीमों बनावाई। शहर जूनी मार्केट त्रिकोण बाग थी नवा नाका सुधी विस्तारों पर दबाणों हटावा की कामगीरी हाथ धराई। राजकोट की गोंडल नगरपालिकाए मेगा डेवल्यूशन हाथ धरू। नाना मोटा बजार सहित विस्तारों में नड़तरूप दबाणों पूरी पड़ाया। नगरपालिका कर्मचारी पीजीवीसीएल और पुलिस कड़क बंदोबस्त वर्चे डेवल्यूशन की कार्यवाही कराई। बनासकांठा में पालनपुर पालिका तंत्र वेरा वसूलात में सतर्क। 5 करोड़ वेरा 800 मिलकत धारकों ने नोटिस फटकारी। वहली तके वेरो नहीं भरे तो मिलकत जप्त करने कार्यवाही कराशे। राजकोट धोराशी झांझमीर गा नकली डॉक्टर झेरपायो। डेगरे विना सारवार करते तो आ नकली डॉक्टर 2 वर्ष चलावत हो तो होस्पिटल। एसओजीए बातमी आधार बोगस डॉक्टर ने झेपी पड़ो। डांग जिला की सुबीर सरकारी शाला में बोगस मार्कशीट बसमोटू कौभाड। नापास विद्यार्थी पास 27,000 रूपया पड़ा बोगस मार्कशीट आपी। धोरण 12 फॉर्म भरवा जता मार्कशीट नकली होवानुं खुल्यो। श्वान पाळवानो शौक धरावता लोको माटे आघातजनक घटना। मेहसणाना कमाणा गामना एक व्यक्ति ने श्वान पाळवाने लीधे लीवर में गांठ थी। 1 लाख वधुना खर्चे ऑपरेशन करावू पड्यू। लोकोए एक व्यक्ति ने थती बीमारी नाम छे हाइडेटिड सिस्ट। नवसारी चेखली कांगवई गा दिखाया दीपड़ो। खेडूत खेतर में जता था दरमियान वाड़ में दीपड़ो दिखाया। दीपड़ो नजरे पड़ता खेडूते वन विभाग की जांच करी। कच्छना चावड़ा रखाल पास जोवा मळ्यो दीपड़ो। वाड़ी में पड़तो दीपड़ो कैमरा में कैद थयो। पानी की शोध में दीपड़ो आव्यो होवानुं स्थानिकोनुं मत। अमरेली में वन विभाग मेगा ऑपरेशन। 5 महीना बाळक शिकार करनारी सिंहण ने पांजरेपूरी। वन विभागे ट्रांक्यूलाइज कर सिंहण ने पांजरेपूरी। राजकोट जेतपुर में शाक मार्केट में आखलाओं युद्ध। आखलाओं युद्ध कारण मार्केट में अफरातफरी माहौल सृजायो। समग्र घटना कैमरा में कैद।
राजकोट में असामाजिक तत्व पर पुलिस की कार्यवाही, क्राइम ब्रांच अलग अलग टीम बना शंकास्पद लोगों चेकिंग हाथ धरू। राजकोट में आवेला गल्ला पर तपास कर केटलाक व्यक्ति ने उठक बैठक करी। दाहोद नळू गामे डीजे की आयसर गाड़ी और बाइक वच्चे अकस्मात, घटना में बाइक सवार बे लोगों मौत थया। रात्रि समय लग्न प्रसंगे जता आ घटना बनी, डीजे की गाड़ी पकड़ी, पुलिस वधु कार्यवाही हाथ धरी। दाहोद बरूड गामे अजाण्या वाहन चालके राहदारी अड़फेट लीधा, अकस्मात में बे महिलाओं इजाग्रस्त, बन्ने ने सारवार माटे खसेड़ी पुलिस घटना की तपास कर कार्यवाही हाथ धरी। સાપુતારાના માલેગાંવ ઘાટમાં અકસ્માત, ખાનગી બસની બ્રેક ફેલ થતા બસ પરથી બસમાં 56 જેટલા મુસાફરો સવાર હતા, જેમાં 38 મુસાફરોને ઇજા પહોંચી, ઇજાગ્રસ્તોને સારવાર માટે સરકારી હોસ્પિટલમાં ખસેડાયા। વડોદરાના ભાયલી વિસ્તારમાં કારે મારી ટેમ્પોને ટક્કર, કારમાં સવાર મહિલા થઈ ઇજાગ્રસ્ત, અકસ્માતની સમગ્ર ઘટના સીસીટીવીમાં કેદ। મહેસાણાના ઊંચા હાઈવે પર કાર ચાલકે રાહદારી મહિલા અને બે બાળકોને અડફેટી લીધા, અકસ્માતમાં મહિલાનું મોત અને બે બાળકો ગંભીર, ભાંટુ નજીક સ્પીડ બ્રેકર લગાવવા સ્થાનિકોની માંગ। સુરત મહુવાના મિયાપુર ગામ પાસે અકસ્માતનો મામલો, અકસ્માતના સીસીટીવી સામે આવ્યા, તલાટીની પરીક્ષાના દિવસે ઉમેદવારનો અકસ્માત કર્યો હતો, અકસ્માત સર્જનાર ડમ્પર ચાલકની ધરપકડ। અમદાવાદના શ્યામલચાર રસ્તા નજીક ભયંકર અકસ્માત, પૂરપાડ ઝડપે આવતી કારે એક્ટિવાને અડફેટી લીધું, કાર ચાલકે એક્ટિવા નહીં પરંતુ બીજા લોકોને પણ અડફેટી લીધા હોવાનું એક્ટિવા ચાલકે જણાવ્યું, પોલીસે શરૂ કરી કાર્યવાહી। ખેડાના નડિયાદમાં આખડોલ ગામે કાર અને રિક્ષા વચ્ચે અકસ્માત, કાર રિક્ષા સાથે ટકરાતા રિક્ષા પલટી, રિક્ષામાં સવાર 4 લોકો ઇજાગ્રસ્ત હતા, સારવાર માટે ખસેડાયા। આનંદનગર રોડ પર અકસ્માતનો મામલો, કાર ચાલક નિહાલ પટેલની ટ્રાફિક પોલીસે ધરપકડ કરી। વડોદરા હાઈવે પર આવેલા વિરાટ એસ્ટેટના ગોડાઉનમાં આગ લાગી, ગોડાઉનમાં કાગળ સહિત અન્ય વસ્તુ હોવાથી આગ લાગી, ફાયર બ્રિગેડે આગ પર કાબૂ મેળવ્યો। નવસારીના નેશનલ હાઈવે પરના ગેરેજમાં આગ લાગી, ટ્રક બાઇક કાર સહિતના 5 વાહનો આગમાં લપેટાયા, ઉપરાંત વેલ્ડિંગ કલર અને બેટરીનો સામાન બળીને ખાક, 1.5 કલાકની જેમત બાદ આગ કાબૂમાં। ભરૂચના વાલિયાકોંડ ગામે બે કાચા મકાનો ધરાશાયી થતા 6 લોકો દબાયા, સ્થાનિકોની કાટમાળ નીચેથી બહાર કાઢીને સારવાર માટે ખસેડાયા, ઇજાગ્રસ્તોમાં 3 બાળક અને 1 મહિલાનો સમાવેશ। સુરતની સચિન જીઆરડીસીમાં આવેલી મિલ ફેક્ટરીમાં આગ લાગી, ફાયર વિભાગે આગ પર કાબૂ મેળવ્યો, આગની ઘટનામાં કોઈ જાનહાનિ નહીં, સિલ્ક મિલમાં લાખોનો સામાન બળી ગયા। રાજકોટના બસ સ્ટેન્ડ પાસે આવેલા શ્યામ પ્રભુ કોમ્પ્લેક્સમાં લાગી આગ, ફાયર બ્રિગેડે આગ પર કાબૂ મેળવ્યો, શોર્ટ સર્કિટને કારણે આગ લાગી હોવાનું અનુમાન, આગની ઘટનામાં કોઈ જાનહાનિ નહીં। રાજકોટમાં કચરો ભરવાની ગાડીમાં આગ લાગી, ફાયર વિભાગની ટીમને આગ પર કાબૂ મેળવ્યો, આગ લાગતા અફરતફરીનો માહોલ સર્જાયો, આગની ઘટનામાં કોઈ જાનહાનિ નહીં। અમદાવાદના આનંદનગરમાં ધનંજય ટાવરમાં 3 માળે મકાનમાં આગ લાગી, આગ લાગતા ફ્લેટમાં ધુમાડો 8 માળ સુધી પહોંચ્યો, ફાયર બ્રિગેડની 10થી વધુ ગાડીઓ ઘટનાસ્થળે પહોંચી આગ પર કાબૂ મેળવ્યો, 25થી વધુ લોકોને રેસ્ક્યુ કર્યું। નવસારીના જલાલપુરની સ્વામિનારાયણ સોસાયટીમાં પ્લાસ્ટિકના ઢગલામાં આગ લાગી, જણે વ્યક્તિઓએ આગ લગાડી હોવાનું અનુમાન, આગને કારણે આસપાસ રહેતા લોકોને શ્વાસ લેવામાં તકલીફ। સુરતમાં કેમિસ્ટ પાસે તોડ કરવાની મામલે કોન્સ્ટેબલ સહિત 3 લોકોની ધરપકડ કરી, 5 લોકો સામે ફરિયાદ નોંધાઈ, 1.5 લાખની માંગ કરી 50,000 દંડનો તોડ કર્યો હતો, મેડિકલ સ્ટોરના માલિકને ડ્રગ્સ કેસમાં ફસાવી ધમકી આપી હતી। ભાવનગરના સિહોરમાં આધેડ સાથે છેતરપિંડી, 50 લાખનું દેવું માફ કરવાની લાલચ આપી 5,66,000 રૂપિયા પડાવ્યા, આઈબીના ડાયરેક્ટરની ઓળખ આપી આશરી છેતરપિંડી। વડોદરામાં વ્યાજખોરનો ત્રાસ, વ્યાજખોરોએ માર મારવાની ધમકી આપતા યુવકે આત્મહત્યા કરી, છેલ્લા 24 કલાકમાં વ્યાજખોરોના ત્રાસથી આત્મહત્યાની આ બીજી ઘટના। સુરતના લીંબાતમાં મિત્રએ જ કરી મિત્રની હત્યા, 19 વર્ષના યુવકના મિત્રએ જ ચપ્પુના ઘા ઝીંકીને હત્યા કરી, બુલેટ વેચવા બાબતે ઝઘડો થતા હત્યા કરી। સુરતમાં દુષ્કર્મ પીડિતા પર અત્યાચાર કરનારની ધરપકડ કરાઈ, 12 વર્ષીય પીડિત બાળકીનું બે યુવતીઓ અપહરણ કરી અમાનુષી વ્યવહાર કર્યો, પોલીસે બંને યુવતીની ધરપકડ કરી કાર્યવાહી હાથ ધરી। સુરતમાં ગર્ભપાત કરી ભ્રૂણ ફેંકવાનો મામલો, પોલીસે આરોપી ડોક્ટર વિરેન્દ્ર પટેલની ધરપકડ કરી, લીંબાતની શિખા હોસ્પિટલમાં કરાયો હતો ગર્ભપાત, આરોપી ડોક્ટર વિરેન્દ્ર પટેલ 2 દિવસના રિમાન્ડ પર। સુરતમાં સાયબર ક્રાઇમની ટીમે ગોલ્ડ ઇન્વેસ્ટમેન્ટના નામે છેતરપિંડી કરનારા આરોપીને ઝડપ્યો, 65 લાખથી વધુની આશરી હતી છેતરપિંડી, પોલીસે બેંક એકાઉન્ટમાં રાખેલા 25,96,066 રૂપિયા ફ્રીઝ કરાયા।
झगड़ा में वच्चे पाड़ता युवक पर शरीरी हुमलो। सरसपुर पोटलिया चार रस्ता पास बनाव, तू बीच में ना पड़ ये मेरी मैटर कही छरी ना घा मार्या। शहर कोटड़ा पुलिस हत्या प्रयासों गुनो दाखिल कर्यो। राजकोट की मध्यस्थ जेल की महिला बैरक में मिली आयो मोबाइल, महिला कैदी पास से मिली आयो मोबाइल। प्रद्युमन नगर पुलिस स्टेशन में नोधाई पुलिस फरियाद। भरूच नेशनल हाईवे पर कंटेनर क्रेन में आग की घटना, मुलत टोल नाका पास अचानक आग की घटना। आग ने कारण रोड बंद थे ट्राफिक जाम दृश्य सर्जाया, जो कि घटना में जानहानि न थे राहत की बात। पोरबंदर एसओजीए गैरकायदे हथियार साथ एक व्यक्ति की धरपकड़ की, व्यक्ति पास की विदेशी तमंचा सहित 12 कारतूस पर मिली आया। व्यक्ति बेड़ी ब्लॉक नो रहवासी होवानो खोल्यो, पुलिसे गुनो नोंधी कार्यवाही हाथ धरी। डीसा में युवक युवती ने भगाड़ी जता युवती परिजनों की मारपीट, युवक पिता और भाई नो अपहरण कर गोधी राखी मार मार्यो। पुलिस फरियाद आधार अपहरण ना 5 आरोपी की धरपकड़ कर युवक भाई ने पिता ने छोड़ाया। सूरत साइबर क्राइम में मोटी सफलता, गोल्ड इन्वेस्टमेंट नाम छतरपिंडी करना भेजाबाज मोहम्मद सलमान शेख ने झड़पायो। सोना में रोकाणनु ऊंचू वर्तन ने लालच आपी 65 लाख की ठगाई करना आरोपी पास थी 25 लाख 96,000 रिकवर। कर्नाटक ने तमाम 224 बैठकों पर मतदान चालू, 5.31 करोड़ मतदारों उम्मीदवारों भावि नक्की करते। कुल 2615 उम्मीदवारों से मैदान में, 13 मे रोज जाहिर थे चूंटनी परिणाम। प्रधानमंत्री मोदी नादवारा में कर्यु श्रीनाथजी दर्शन, लोगों पीएम नु भव्य स्वागत कर्यु। दिल्ली बात हवे ओडिशा में, नीतीश कुमार नु मिशन 24, ओडिशा सीएम नवीन पटनायक साथ करी मुलाकात। विपक्षी एकता माटे नीतीश उद्वा ने शरद पवार साथ करशे मुलाकात। राजस्थान कांग्रेस में घमासान, वसुंधरा राजे की प्रशंसा पर सचिन पायलटे अशोक गहलोत ने घेरिया, पहले सोनिया नहीं वसुंधरा राजे गहलोत नेता है। स्मृति ईरानी निहाळे फिल्म द केरला स्टोरी, फिल्म नो विरोध कर रहे राजकीय पक्षों पर साधु निशान, कहू तमे देश ने एवं संकेत आप कि तमे आतंकवाद ना समर्थक छो। यूपी में टैक्स फ्री थे द केरला स्टोरी फिल्म, 12 मई मंत्रिमंडल साथ सीएम योगी जोशी। फिल्म लखनऊ हॉल में स्पेशल स्क्रीनिंग कराशे। पश्चिम बंगाल में फिल्म द केरल स्टोरी पर प्रतिबंध, मामला ममता सरकार मोटो निर्णय। भाजपा पर तुष्टिकरण की राजनीति आरोप, साथ ही अनुराग ठाकुर पूछा तीखा सवालों, आवा आतंकी संगठनों साथ उभा रही तमने शू मे। जून महीना में पिथौरागढ़ की मुलाकात लई शके छे पीएम मोदी, आदि कैलाश ओम पर्वत साथ नारायण आश्रम की करी शके छे यात्रा। सीएम धामी आमंत्रण बाद तैयारी निरीक्षण करने पहुंची शके छे पीएम की टीम। उत्तर प्रदेश पीएफआई मामले ईटीएसए दरोड़ा पाड़ी 70 लोगों ने कस्टडी में लीधा, पीएफआई बे एक्टिव सभ्यों की धरपकड़ कराई। मोतिहारी पुलिस 13 वर्ष से फरार हार्डकोर नक्सली प्रद्युमन की करी धरपकड़, प्रद्युमन पर हत्या और वसूलात अनेक गुना नोधाया। एसपी मुजब प्रद्युमन घना नक्सली केसों में सक्रिय गया। बिहार सीएम नीतीश, राज्यपाल राजेन्द्र विश्वनाथ, आर्लेकर आरजेडी प्रमुख लालू प्रसाद ने बागेश्वर बाबा की हनुमंत कथा में हाजरी आप आमंत्रण मिल, आयोजक समिति आप आमंत्रण। बागेश्वर बाबा ना धीरेन्द्र शास्त्री बिहार की मुलाकात ने मुस्लिम समुदाय समर्थन, मुस्लिम समुदाय लोगों कहवुं है कि तेओ बाबा बागेश्वर ने आवकार तैयार। नौबतपुर में 13 मे थी योजाशे हनुमंत कथा। कांग्रेस पर जेपी नड्डा मोटो प्रहार, कहू कांग्रेस मानसिक नादारी शिकार। सोनिया गांधी सार्वभौमत्व पर निवेदन पर विवाद, भाजपे चूंटणी पंच ने करी फरियाद। बोकारो में 1 एकड़ जमीन पर पश्चिम बंगाल दावा से थे विवाद, बीजेपी ने जेएमएम वच्चे जंग। दिल्ली की राउस एवेन्यू कोर्ट ना दिल्ली दारूकांडना केस में अपना नेता और पूर्व उपमुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया की कस्टडी 25 मई सुधी वधाराई। एनआईए गोल्डन टेम्पल पास विस्फोटों की शुरू की तपास, अमृतसर हेरिटेज स्ट्रीट पर पहुंची निरीक्षण कर, साथ ही पंजाब पुलिस कमिश्नर साथ बैठक करी। नागरिक उड्डयन पर संसद की स्थायी समिति मनस्वी भाड़ा वसूलती एरलाइंस पर उठाया सवालों, सूत्रों अनुसार समिति में हाजर सांसदों कहू मनस्वी रीते भाड़ा वधारवा पीएम नु सस्ती हवाई मुसाफरों नु सपनु पूरु नहीं थाय। मध्यप्रदेश देवास में धर्मांतरण नु खेल, पैसा ने लालच आपीने आदिवासी धर्मांतरण करवाना प्रयास, लोग वीडियो वायरल कर, 3 आरोपी की धरपकड़। कोडरमा नवादा जंगल में अचानक दावणल की घटना घटी, गणतरी मिनिटों में लीलाछम वृक्ष बड़ी खाक, घटना की जांच थता फायर ब्रिगेड की टीम पहुंची ने आग पर काबू मेळव्यो।
मध्यप्रदेश खरगोन में बस पुल पर नीचे खाबकी गमकवार अकस्मात 22 लोग जारे 20 थी वधु घायल। अकस्मात समय बस में 40 जेटला मुसाफरो सवार होवानी मिली माहिती। बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्से पश्चिम बंगाल उत्तर 24 परगणा जिला आईसीबी पेट्रोल पोल में 4 करोड़ की वधुनी कीमत 52 सोना बिस्किट झड़पया। 2 बांग्लादेशी नागरिकों की धरपकड़ कर। शंकराचार्य स्वामी अविमुक्तेश्वरानंदनु रोहिंग्या मुस्लिमों विषय निवेदन, कहूं हिंदुओं साथ सारी रीते जीवे से भारतीय मुस्लिमों, परेशानी म्यांमार थी आवेला बांग्लादेशीओ अने रोहिंग्यानी छे, सरकारे तेना पर ध्यान आपवुं जोईए। ओमेश्वर हत्याकांड में फरार गुड्डो मुस्लिम की तपास तेज, चेन्नई में मिली लोकेशन, शूटर साबी की तपास माटे कौशांबी मदरोड़ा। मध्यप्रदेश सीहोर में सरकारी नाणानुं मोटुं कौभांड, खेडूतोने सहायना खोटा केस बतावी सरकारी कर्मीओए पोताना परिजनों खाता में लगभग 2 करोड़ जमा कराया। 2017-2021 दरमियान कौभांड आचरायुं, कलेक्टरे मामला की तपास हाथ धरी। देहरादून पुलिस 8.5 लाख रूपया की किमत 86 ग्राम स्मेक साथ 2 आरोपियों की धरपकड़ की। मोड़ी रात पुलिस चेकिंग दरमियान रेलवे स्टेशन नजीक आरोपी झड़पाया, रायपुर पुलिस ने सफलता मिली। रायबरेली में लग्न समारोह दरमियान नजीव बाबते झगड़ो थयो, लोगों लाकड़ी साथ दंडा साथ मारपीट की, जोत जोता में लग्न स्थल युद्ध स्थल में फेरवायु। मारपीट वीडियो सोशियल मीडिया में वायरल थयो। अमरोहा में युवकों ने स्टंट करते वीडियो वायरल थयो, कानी बारी में बाहर निकली बोनेट पर बैसी स्टंट करता जोवा मळ्या युवक। हरदोई में महिला की दादागिरी, दबंग महिलाए नाणा की लेती देती बाबते वेपारी ने तेनी पत्नी ने सैंडल वड़े मार मार्यो, सीसीटीवी में कैद थी महिला ने दादागिरी, महिला पर एफआईआर नोंधाई। गाजियाबाद की महागुनपुरम सोसायटी की लिफ्ट में एक तरुणी ने चप्पू बताने धमकावा वीडियो सामने आयो, पुलिस बने आरोपी युवकों की धरपकड़ कर। छत्तीसगढ़ में धमतरी मारता पोती पास रस्ता पर हाथियों टहलता जोवा मळ्या, हाथियों आजूबाजू खेतरों में पाक ने नुकसान पहुंचाड़ी, वन विभागे ग्रामजनों ने एलर्ट कर। छत्तीसगढ़ कोरबा फॉरेस्ट डिविजन में हाथियों उत्पात, हाथियों खेडों उभा पाक ने तबाह कर, हाथियों उत्पात रहीशू में भयन माहौल। महाकाल मंदिर में आंध्र प्रदेश एक भक्त मनोकामना पूर्ण थवा पर 6.68 लाख रूपया की किमत नागराज भेट कर, तो कलकत्ता एक भक्त 2 किलोग्राम रजत मुगट, जैसे महाराष्ट्र एक भक्त पीतल की 3 घंटी बाबा ने भेट कर। तो समाचार सुपरफास्ट में अत्यारे फक्त आटलू ज, मने आपशो रजा, नमस्कार।